नमस्कार, मेरा नाम केदार चेतन कदम है। मैं चौथी कक्षा के भगत सिंह क्लास में पढ़ रहा हूँ। आज पूरा भारत देश स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव मना रहा है। इसी खुशी में मैं आज शहीद भगत सिंह का किरदार निभाने जा रहा हूँ। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में है। नमस्कार, मेरा नाम भगत सिंह है। मेरा जन्म 28 सितंबर 1907 को पंजाब के बंगा गांव में एक सिख परिवार में हुआ था। मेरा पूरा परिवार देशभक्त था, जिसका प्रभाव मुझ पे पड़ा। मेरे पिताजी का नाम किशन सिंह और माताजी का नाम विद्यावती था। मेरे जन्म के समय मेरे दोनों चाचा और मेरे पिताजी अंग्रेजों के खिलाफ होने के कारण जेल में बंद थे। जिस दिन मेरा जन्म हुआ उसी दिन मेरे दोनों चाचा और मेरे पिताजी जेल से रिहा हो गए। इसी वजह से घर में खुशियां और भी बढ़ गई। मेरे दादी ने मेरा नाम भगत सिंह रखा, जिसका मतलब होता है अच्छे भाग्य वाला। मैंने मेरे साथी सुखदेव और राजगुरु के साथ मिलकर अंग्रेजों से मुकाबला किया। पहले लाहौर में अंग्रेज अधिकारी सॉन्डर्स की हत्या की, फिर असेंबली में बम विस्फोट कर दिया। मैं चाहता तो वहां से भाग सकता था, पर मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद का नारा लगाते हुए आत्मसमर्पण कर दिया। इसी वजह से 23 मार्च 1931 में मुझे मेरे साथी सुखदेव और राजगुरु के साथ फांसी पर लटका दिया। तब मेरी उम्र सिर्फ 23 साल की थी। 23 मार्च यह दिन आप शहीद दिन के रूप में मनाते हो। आज मैं देख रहा हूँ पूरा भारत देश स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव बड़े उत्साह के साथ मना रहा है। हमने तो देश की आजादी के लिए हमारे प्राणों का बलिदान दे दिया। अब आपके हाथों में है विज्ञान का इस्तेमाल करके देश को उन्नति की ओर बढ़ाए और देश के दुश्मनों को मुंहतोड़ जवाब दे। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद। Good morning, one and all respected members, and us and all my dear friends. My name is Janhavi Prasanna Gokhale from 7th ST. This year we are celebrating the Platinum Jubilee of our independence. On this occasion, first I go to my mother and Bharat. E mere vatan ke logo, zara aankhon mein bhar lo paani. Whenever we hear this song, it creates the emotions of patriotism in ourselves. But what's patriotism? This means to love our country passionately, keeping country's interest first and then thinking about ourselves. A true patriot is always ready to sacrifice his own life for his country. On this auspicious day, I would like to recall all known and unknown freedom fighters like Mahatma Gandhi, Bhagat Singh, Subhash Chandra Bose, Lokmanya Tilak, Swatantra Veer Savarkar and the great brave woman Rani Lakshmibai. How can we forget the lion's roar by Lokmanya Tilak and Mahatma Gandhi, who spent his whole life in truth and non-violence? How can we forget the Azad Hind Sena led by Subhash Chandra Bose? How can we forget the great sacrifice of Rani Lakshmibai, who dared to challenge British at that era when it was the biggest crime just to look towards British, then forget challenging them? The sacrifice of Bhagat Singh, Chandrasekhar Azad, who lost their life at an early age, will never be forgotten. Today, this is because of all these freedom fighters we are breathing freely. This is their dream to protect India from enemies, which is always fulfilled by our soldiers who 24/7 guard and protect our country. But as a responsible citizens, we should always feel grateful to our motherland and do our duty sincerely and selflessly to build Atmanirbhar Bharat. So I, from my soul, salute all these great personalities who sacrificed their life, who are protecting our country and who will work hard to make our country top globally. Today we all should promise to ourselves to make India a well-developed country from developing country. As the true citizens of India, our heart and mind should together say Jai Hind, Jai Bharat. Thank you. दुनिया के लोग समय में चक्कर खाया करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो इतिहास बनाया करते हैं। यह उसी वीर इतिहास पुरुष की अनुपम अमर कहानी है, जो रक्त कणों से लिखी हुई जिसकी जय हिंद निशानी है। प्यारा सुभाष, नेता सुभाष, भारत भू का उजियारा था। पैदा होते ही गणिकों ने भविष्य
सुभाष चंद्र बोस वन पॉपुलर दी नोन एज नेताजी। नेताजी वाज अ ग्रेट मिलिटेंट फ्रीडम फाइटर एंड अ पैट्रियट। ही वाज बोर्न इन कटक ओडिशा ऑन 23 जनवरी 1897। ही वाज अ ग्रेट फ्रीडम फाइटर हुज रोल इन द इंडियन इंडिपेंडेंस वाज अनफॉरगेटेबल। टू सर्व द कंट्री ही जॉइंड इंडियन नेशनल कांग्रेस एंड फॉट फॉर द फ्रीडम। ही वाज अ रिवोल्यूशनरी फ्रीडम फाइटर। ही वाज ऑल्सो नोन टू फाउंड इंडियन नेशनल आर्मी और INA। ही वाज इंप्रिजन्ड 11 टाइम्स फॉर हिज आइडियोलॉजी एंड यूजिंग फोर्सेस अगेंस्ट द ब्रिटिश। इट इज बिलीव दैट ही डाइड इन अ प्लेन क्रैश ऑन 18th अगस्त 1945। ही वाज एन अनफॉरगेटेबल नेशनल हीरो हु फॉट फॉर द कंट्री फ्रीडम टिल हिज लास्ट ब्रीथ। पीपल इवन टुडे नो हिम फॉर हिज लव फॉर द कंट्री। लेट अस कमेमोरेट हिज सैक्रिफाइस एंड ब्रेव मूवमेंट अगेंस्ट द ब्रिटिश फॉर द इंडिपेंडेंस ऑफ आवर कंट्री। नेताजी सुभाष चंद्र